हेलो एवरीवन, मैं अनीता। मेरे यूट्यूब चैनल नित्योग फिटनेस में आप सबका स्वागत है। मुद्राओं की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम पृथ्वी मुद्रा और सूर्य मुद्रा के बारे में जानेंगे। मुद्रा योग का एक महत्वपूर्ण अभ्यास है। योग के महत्वपूर्ण अभ्यासों में मुद्रा का अभ्यास साधना और स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण और शक्तिशाली है। हमारा शरीर 5 तत्वों से मिलकर बना है। यह शरीर एक अद्भुत यंत्र है। बहुत सारी शक्तियाँ इसमें निहित हैं। अनेक प्रकार के तंत्र इस शरीर में मिलकर काम करते हैं। पृथ्वी मुद्रा बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्रा है। जैसे पृथ्वी माँ हमारा पोषण करती है, वैसे ही पृथ्वी मुद्रा हमारे शरीर का पोषण करती है। यह एक प्राकृतिक टॉनिक है। इसको सुखासन या वज्रासन में बैठ कर करने से बहुत ही फायदे मिलते हैं। जो ये अनामिका फिंगर है, हमारी रिंग फिंगर, इसके अग्रभाग को अंगूठे के अग्रभाग से मिलाने से पृथ्वी मुद्रा बनती है। हमारा शरीर 3 तत्वों से, हमारे शरीर में 3 प्रकार के गुणों का समावेश है, जैसे सतोगुण, तमोगुण, रजोगुण। तो ये जो रिंग फिंगर है, ये रजोगुणी प्रधान उंगली है। इस मुद्रा के अभ्यास से शरीर में तामसिक गुणों का नाश होता है और राजसिक गुणों का विकास होता है। इस मुद्रा के अभ्यास से शरीर में मोटापा बढ़ता है। दुर्बल और कमजोर व्यक्ति इस मुद्रा के अभ्यास से मनचाहा वजन बढ़ा सकते हैं, नियमित और लंबे समय तक अभ्यास करने से। इसके अभ्यास से शरीर स्वस्थ, मन प्रसन्न होता है, सहन शक्ति बढ़ती है, जीवनी शक्ति बढ़ती है इस मुद्रा के अभ्यास से। बच्चे लोग अगर डेली 24 से 48 मिनट तक इसका अभ्यास करते हैं तो इस मुद्रा से लंबाई बढ़ती है बच्चों की। शरीर में विटामिन्स की कमी दूर होती है इस मुद्रा के अभ्यास से। और जैसे कि ये रजोगुणी प्रधान उंगली है, तो हम मस्तक पर तिलक लगाते हैं, दूसरों के अपने गुणों का उसके अंदर संचार करते हैं। जो योग्य व्यक्ति है वो तिलक लगाकर, अनामिका फिंगर और अंगूठे से तिलक लगाकर अपनी शक्तियों का शक्तिपात कर सकता है दूसरों में, इस उंगली की सहायता से। इस मुद्रा के अभ्यास से हड्डियां मजबूत बनती हैं। सर्दी, जुकाम, खून की कमी, पाचन आदि रोग भी इस मुद्रा से ठीक हो जाते हैं। मूलाधार चक्र है हमारा, जो वो एक्टिवेट होता है इस मुद्रा के लगातार अभ्यास से। तो जिन लोगों को मोटापा बढ़ाना है, पृथ्वी तत्व को बॉडी में, जो हमारी बॉडी है वो पृथ्वी तत्व को, पृथ्वी मतलब कि 5 तत्व हैं, जो जैसे वायु तत्व है, जैसे अग्नि तत्व है, ऐसे ही शरीर है जो हमारा, ये पृथ्वी से बना है। तो इस मुद्रा के अभ्यास से मोटापा बढ़ता है, पृथ्वी तत्व बॉडी में बढ़ता है। इसलिए इस मुद्रा का अभ्यास पतले लोग कर सकते हैं, जिससे वो अपने मनचाहा मोटापा बढ़ा सकते हैं। अब हम बात करेंगे सूर्य मुद्रा की। रिंग फिंगर को अंगूठे की रूट में लगाकर धीरे से प्रेस करें। बाकी तीनों उंगलियां सीधी रहेंगी, तो ये सूर्य मुद्रा बनती है। सूर्य मुद्रा ये शरीर में गर्मी पैदा करती है। मतलब जैसे इसका नाम है सूर्य, वैसे ही ये शरीर में सूर्य तत्व को बढ़ाती है। ये इस मुद्रा का नियमित 5 से 7 मिनट तक अभ्यास करें तो बहुत ही पावरफुल मुद्रा है। अनामिका व अंगूठे में विशेष विद्युत का प्रवाह होता है, इसलिए इस मुद्रा को 5 से 7 मिनट तक करना ही बहुत होता है। सर्दियों में इस मुद्रा को ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा समय तक कर सकते हैं, क्योंकि ये शरीर में गर्मी पैदा करती है। जिन लोगों को पित्त की प्रॉब्लम रहती है, शरीर में ज़्यादा गर्मी रहती है, उन लोगों को इस मुद्रा को नहीं लगाना चाहिए। जिन लोगों को अपने शरीर का फैट कम करना है, तो सूर्य मुद्रा शरीर का वजन कम करने के लिए, मोटापा कम करने के लिए बहुत अच्छी मुद्रा है। शरीर का बैलेंस बनता है इससे सिर दर्द, डायबिटीज और लीवर जैसे रोगों के लिए बहुत लाभकारी मुद्रा है। डाइजेशन को इम्प्रूव करती है ये मुद्रा। शरीर में सूर्य को बढ़ाती है, तो जैसे गर्मी को बढ़ाती है। सर्दियों में जिन लोगों को ज़्यादा ठंड लगती है वो इस मुद्रा का अभ्यास करें, तो थोड़ी ही देर में हमारा सूर्य स्वर चालू हो जाता है। इस मुद्रा के अभ्यास से 5 से 7 मिनट लगाएंगे ना, तो हमारा जो ये सूर्य स्वर है, ये गर्म स्वर होता है, ये शुरू हो जाता है और इससे शरीर में
का टेम्परेचर बढ़ जाता है और सर्दी कम होती है। इसलिए सर्दियों में इसका अभ्यास ज़्यादा समय तक कर सकते हैं। थायराइड के बिंदु पे दबाव पड़ता है तो उसके स्रावों को ये संतुलित भी करती है। शक्ति का विकास होता है। आज्ञा चक्र पर अंगूठे और अनामिका रिंग फिंगर के स्पर्श से अध्यात्म भाव का विकास होता है। सूर्य मुद्रा के अभ्यास से अग्नि तत्व बढ़ता है, इसलिए इससे दमा, सर्दी, जुकाम, नज़ला, निमोनिया आदि कफ के जो रोग हैं वो इस मुद्रा से ठीक होते हैं। कोलेस्ट्रॉल वगैरह ठीक होता है। दमा के रोगियों के लिए बहुत ही अच्छी मुद्रा है, लेकिन इस मुद्रा को ध्यान से लगाना चाहिए। हर एक लोग को नहीं लगाना चाहिए। जिनको ज़्यादा गर्मी की शिकायत होती है, जिनको ज़्यादा गर्मी लगती है या गर्मियों में इस मुद्रा का ज़्यादा अभ्यास नहीं करें। वैसे ये एक फैट कटर की तरह काम करती है, बॉडी में फैट को पिघलाती है ये मुद्रा, सूर्य तत्व को शरीर में बढ़ाती है। इसलिए सर्दियों में इसका आप लोग 8 से 10-15 मिनट तक अभ्यास कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं फिर मुद्राओं की अगली सीरीज में और जानते हैं दूसरी और कुछ मुद्राओं के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।